हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल। मैं हर्ष आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे चैनल हर्ष क्रिएशंस में। तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक छोटा सा अमेजिंग प्रोडक्ट। वो प्रोडक्ट है द मिनी कीबोर्ड। आज मैं आपको इसके बारे में सब कुछ बताऊंगा, इसके स्पेसिफिकेशंस, यूजेस एक्सेट्रा। अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक देखना। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज जाके सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। जल्दी से इसको बॉक्स में से निकाल लेते हैं। ये है हमारा मिनी कीबोर्ड का बॉक्स। देख सकते हैं इसमें सब इंफॉर्मेशन दी हुई है कि हम इसको किस चीज से कनेक्ट कर सकते हैं। मेड इन चाइना, चाइनीज प्रोडक्ट है यार ये तो अब हम अपने डिवाइस को निकाल लेते हैं बाहर। हमें मिलती है एक एंड्रॉयड चार्जिंग केबल, यूज़र मैनुअल, डिटेल्स है इसमें इस प्रोडक्ट के बारे में। ये हमारे किसी काम की नहीं है। ये है हमारा मेन डिवाइस तो द मिनी कीबोर्ड। पीछे हम इसके देखें तो हैंड ग्रिप दी हुई है साइड में, ऊपर चार्जिंग पोर्ट एंड ऑन ऑफ स्विच। देखने में तो बड़ा कूल सा लग रहा है। बटन्स काफ़ी स्मूथ एंड सॉफ्ट है इसके। अब इसको खोल के देखते हैं इसके अंदर क्या है। इसके अंदर हमें दी गई है एक बैटरी, चार्जेबल बैटरी है। क्वालिटी मुझे इसकी बहुत अच्छी लग रही है। साथ में हमें दिया गया है USB डोंगल इसको कनेक्ट करने के लिए। जिस चीज़ से भी कनेक्ट करना है उसमें इसको लगा दो, बस कनेक्ट हो जाएगा ये ऑटोमेटिक। हमें मिलता है इसमें टच पैड, माउस कह सकते हैं आप उसको। गेम्स खेलने हो तो इसमें सब ऑप्शन दिए हुए हैं, सारे बटन्स हैं। गेम पैड भी बोल सकते हैं हम इसको। हम करते हैं अपने डिवाइस को ऑन करते ही इसमें एक लाइट आ चुकी है। और जैसे हम कहीं पर टैप करेंगे या कोई बटन क्लिक करेंगे तो एक ऑरेंज कलर की लाइट भी ब्लिंक होगी। हम FN प्लस F2 को क्लिक करेंगे, हम इसमें देख सकते हैं कि इसमें लाइट चल चुकी है। RGB लाइट्स है ये, ग्रीन, ब्लू एंड रेड। कंपनी तो कहती है कि इसमें सिर्फ 3 लाइट्स है, पर मैंने इसका हिडन फीचर्स देखा एक। अब जैसे ही माउस पे क्लिक करके उसको स्लाइड करेंगे तो सारे कलर्स चेंज होते हैं। अगर हम F2 को प्रेस करके सेम ऐसे स्लाइड करें तो लाइट्स ऑटोमेटिक चेंज होने लग जाती है। ये इसकी हिडन फीचर्स है, ये कंपनी भी नहीं बताती। तो अब करते हैं इसको अपने टीवी से कनेक्ट। हमने कनेक्ट कर दिया है। आप देख सकते हो कि स्क्रीन पे कर्सर आ चुका है और ये बहुत अच्छी तरह काम कर रहा है। एकदम स्मूथ है इसका माउस। पर्सनल एक्सपीरियंस कहते हैं कि ये आपको भी लेना चाहिए। मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है कीबोर्ड। एक कीबोर्ड में हम ये E वाला बटन प्रेस करेंगे तो हमारे सिस्टम में जो भी ब्राउज़र है वो ऑन हो जाएगा। बहुत ज़्यादा स्मूथ लगा मुझे तो ये। जितना एक्सपेक्ट किया था ना उससे भी ज़्यादा बेटर प्रोडक्ट लगा मुझे ये। मैंने तो जैसे इस प्रोडक्ट को देखा उसी टाइम बाय कर लिया। आप भी कर लीजिए। ये है मेरी इंस्टाग्राम प्रोफाइल। चलो ये ओपन हो गई तो सब प्लीज़ फॉलो कर देना। अगर आप इसको अपने फ़ोन से कनेक्ट करना चाहते हैं तो आपको चाहिए होगी एक ऐसी OTG केबल। ये तो साथ में आता ही है इसका डोंगल। अब हम इसको अपने फ़ोन में लगा देंगे। अब मैं आपको इसको यूज़ करके दिखाऊंगा फ़ोन के साथ भी। फ़ोन में कर्सर आ चुका है। हम खोलते हैं YouTube। आपको वहाँ टाइप करके दिखाता हूँ मैं। इसका साइज़ छोटा है लेकिन बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल प्रोडक्ट है। एकदम आसानी से हम इसको पकड़ के यूज़ कर सकते हैं, कीबोर्ड में टाइप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आती। बटन्स बड़े सॉफ्ट है इसके, तो टाइपिंग भी एकदम फास्ट हो रही है। बिल्कुल कंपैक्टेबल डिवाइस है। बिल्ड क्वालिटी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है इसकी। आप देख सकते हैं कितनी आसानी से यूज़ कर पा रहा हूँ मैं इसको, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये इसके बटन्स की इन्फॉर्मेशन है। आप चाहे तो इनका स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं अगर आप ये प्रोडक्ट मंगा रहे हैं तो। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और आपको इस प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी डाउट्स वगैरह है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हो, मैं सबका रिप्लाई दूंगा। और अगर आप इस प्रोडक्ट को बाय करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अमेजोन का भी, फ्लिपकार्ट का भी। आप जहाँ से बाय करना चाहे इसको बाय कर सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।
एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।